गाइस आज हम निकालेंगे हरिकेन रॉयल। देखो भाई निकलता है कि नहीं। टॉप अप कर लेता हूँ उससे का। भाई फ्री फायर मैक्स से टॉप अप हो सकता है, पता है आप लोगों को। फ्री फायर में नहीं हो रहा है। भाई अभी डाउनलोड किया फ्री फायर मैक्स, इसीलिए कस्टम कलेक्शन का भी डाउनलोड है। अरे भाई क्या मिला? ओ भाई चलो एक टोकन मिला, 49 टोकन। अरे बाप रे भाई 49 टोकन, समझ रहे हो। अभी क्या मिलेगा? ओ भाई 5 मिल गए भाई, मज़ा आया। अभी चलो हम चलते हैं एक्सचेंज करने के लिए भाई, लेकिन बहुत डायमंड खर्चा हुआ है भाई, 1500 डायमंड लग गए कम से कम टोटल। मैंने सोचा रहा फिर भी स्पिन कर ले, छोड़ो टट्टी है, उसमें कुछ नहीं बचा। एक्सचेंज रिडीम, ये रहा गाइस हमारा बंडल। बस भाई ग्लूबा लेना चाह रहा था, लेकिन भाई बंडल बंडल है। ओ भाई स्क्रीन शॉट लेना चाहिए पहले तो। भाई कलुआ आइटम देखो, नहीं गोरा आइटम, थंडर इलेक्ट्रीफाइड बंडल भाई बढ़िया है। इसकी मेरे को बाल बहुत अच्छी लगी, इसकी झाड़ू ऐसे नहीं, पोछा जैसे नहीं यार, जैसे भी भाई बाल ठीक है यार। चलो गाइस बाय बाय।